क्या आप यूएस वीजा इंटरव्यूज में होने वाले बड़े चेंजेस के लिए तैयार हैं टफ इंटरव्यूज लॉन्ग वेट टाइम्स और रिजेक्शन को कैसे अवॉइड करें इन सब का जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा आपकी फॉरेन ड्रीम्स को रियलिटी में बदलने का ये पहला कदम है तो वीडियो को पूरा देखें क्योंकि यहां आपको मिलेगी हर वो जानकारी जो आपके वीजा प्रोसेस को सीमलेस बनाएगी हेलो दोस्तों जील इमिग्रेशन कंसल्टेंसी में आपका स्वागत है आज हम डिस्कस करेंगे यूएस वीजा प्रोसेस में होने वाले नए चेंजेस टफर इंटरव्यूज और वीजा अप्रूवल से जुड़ी डिटेल्ड जानकारी अगर आप स्टडी या वर्क करने का सपना देख रहे हैं यूएस में तो ये इंफॉर्मेशन आपके लिए सुपर इम्पोर्टेंट है जील इमिग्रेशन कंसल्टेंसी का मिशन है आपकी पूरी जर्नी को स्मूथ और हैसल फ्री बनाना अब बात करते हैं कि यूएस वीजा सिस्टम में क्या बड़े चेंजेस आ सकते हैं और ये बदलाव एप्लीकेंट्स को कैसे अफेक्ट करेंगे सबसे पहले वीजा लॉटरी सिस्टम को मेरिट बेस्ड सिस्टम से रिप्लेस किया जा सकता है ये एक सिग्निफिकेंट बदलाव होगा क्योंकि पहले वीजा लॉटरी एक रैंडम सिलेक्शन प्रोसेस था जिसमें एप्लीकेंट्स की क्वालिफिकेशंस और स्किल्स का ज्यादा ध्यान नहीं रखा जाता था लेकिन मेरिट बेस्ड भी सिस्टम में आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन प्रोफेशनल स्किल्स वर्क एक्सपीरियंस और अचीवमेंट्स को प्रायोरिटी दी जाएगी इसका मतलब यह है कि स्किल्ड प्रोफेशनल्स और हाई अचीविंग इंडिविजुअल्स के लिए यह एक बड़ी अपॉर्चुनिटी हो सकती है लेकिन साथ ही कंपटीशन काफी ज्यादा टफ हो जाएगा अब केवल लॉटरी में सेलेक्ट होने के बजाय आपको अपनी प्रोफाइल को इतनी स्ट्रांग बनानी होगी कि वह ग्लोबल कॉम्पिटिशन में स्टैंड आउट कर सके इसके अलावा इंटरव्यूज भी पहले से ज्यादा चैलेंजिंग हो सकते हैं पिछले एडमिनिस्ट्रेशन में ये देखा गया कि इंटरव्यूज काफी टफ हो गए थे जहां स्लाइटेस्ट हिंट ऑफ इमिग्रेंट इंटेंट या अनक्लियर पर्पस के कारण रिजेक्शन होने की संभावना बढ़ गई थी ऑफिसर्स एप्लीकेंट्स के हर आंसर को ध्यान से एनालाइज करेंगे यह समझने के लिए कि आप जेन्युनली अपने पर्पस के लिए जा रहे हैं या आपके इंटेंशंस कुछ और हैं इस वजह से आपकी प्रेपरेशन की क्वालिटी आपकी सक्सेस के लिए बेहद क्रूशल हो जाती है प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन कॉन्फिडेंट आंसर्स और क्लियर पर्पस का होना अब पहले से कहीं ज्यादा जरूरी हो गया है ऑफिसर्स अब और ज्यादा केयरफुल अप्रोच अपनाएंगे जिससे एप्लीकेंट्स को अपनी प्रेपरेशन को एक हायर लेवल पर ले जाना होगा यह पूरा प्रोसेस नॉट ओनली डिमांडिंग है बल्कि एप्लीकेंट्स के लिए एक क्लियर स्ट्रेटजी की भी मांग करता है तो चलिए अब बात करते हैं वीजा अपॉइंटमेंट्स में आने वाली प्रॉब्लम्स की और उन्हें कैसे मैनेज करें वीजा अपॉइंटमेंट्स की बात करें तो बैकलॉग आज भी एक बहुत बड़ा इशू बना हुआ है जो हर तरह के एप्लीकेंट्स के लिए एक सिग्निफिकेंट प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है पेंडेमिक ने इस इशू को और ज्यादा वर्सन कर दिया लेकिन यह प्रॉब्लम केवल पैंडेमिक के कारण नहीं हुई बल्कि यह पहले से एग्जिस्ट करती आ रही थी अपॉइंटमेंट स्लॉट्स की कमी के कारण लाखों एप्लीकेंट्स को अपने वीजास के लिए महीनों या सालों तक वेट करना पड़ रहा है टूरिस्ट वीजास के एप्लीकेंट्स को जो अपनी फैमिली से मिलने वेकेशंस पर जाने या बिजनेस ट्रिप्स के लिए ट्रैवल करना चाहते हैं उन्हें 6-12 मंथ्स तक का लॉन्ग वेट करना पड़ सकता है स्टूडेंट्स के लिए सिचुएशन और भी ज्यादा क्रिटिकल हो जाती है यूनिवर्सिटीज़ में टर्म्स फिक्स्ड होती हैं और अगर स्टूडेंट्स टाइम पर वीजा अप्रूवल नहीं करा पाते तो उन्हें अपनी अपनी स्टडीज या तो डिफर करनी पड़ती है या पूरी तरह मिस करनी पड़ती है ये डिलेज न केवल उनकी एजुकेशन प्लान्स को अफेक्ट करते हैं बल्कि उनकी करियर ग्रोथ और फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट पर भी नेगेटिव इम्पैक्ट डालते हैं इमेजिन कीजिए आपने अपनी ड्रीम यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया है लेकिन वीजा डिले के कारण आप टाइम पर क्लासेस अटेंड नहीं कर पा रहे ये कितनी स्ट्रेसफुल सिचुएशन हो सकती है वर्क वीजा होल्डर्स की सिचुएशन और भी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती है बहुत से प्रोफेशनल्स जो ऑलरेडी यूएस में काम कर रहे हैं उन्हें रिन्यूअल प्रोसेस में अनप्रिडिक्टेबल डिलेज फेस करने पड़ते हैं ये डिलेज इतने सिवियर हो सकते हैं कि कई बार उन्हें अपनी जॉब्स छोड़नी पड़ती हैं या वर्स्ट केस सिनेरियो में उन्हें अपने होम कंट्री वापस आना पड़ता है प्रॉपर प्लानिंग और अर्ली एप्लीकेशन ही इन चैलेंजेस से बचने का एक इफेक्टिव तरीका है अगर आप यूएस ट्रैवल का प्लान बना रहे हैं तो अर्ली प्लानिंग ही इसका सोल्यूशन है अपॉइंटमेंट्स के बाद चलिए अब टफर इंटरव्यूज की बात करते हैं जो अपकमिंग में और चैलेंजिंग हो सकते हैं इंटरव्यूज में पर्पस ऑफ़ विजिट को क्लियर और कंसाइस तरीके से एक्सप्लेन करना चाहिए ताकि ऑफिसर को आपके इंटेंशंस पर कोई डाउट ना हो फाइनेंशियल प्रूफ देना भी मैंडेटरी है जिससे आप यह शो कर सके कि आप फाइनेंशियली स्टेबल हैं और अपने ट्रैवल और स्टे के एक्सपेंसेस कंफर्टेबली मैनेज कर सकते हैं ज़ील इमिग्रेशन कंसल्टेंसी स्ट्रांगली रेकमेंड करती है कि एप्लीकेंट्स मॉक इंटरव्यूज प्रैक्टिस करें ताकि उन्हें रियलिस्टिक एक्सपीरियंस मिले और उनकी प्रिपरेशन स्ट्रांग हो अगर आप अपनी ड्रीम जर्नी शुरू करने के लिए रेडी हैं तो ज़ील इमिग्रेशन कंसल्टेंसी से कांटेक्ट करें हमारा मिशन है आपकी ग्लोबल एस्पिरेशन को रियालिटी में बदलना थैंक यू फॉर वॉचिंग अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक like, शेयर और सब्सक्राइब करें नेक्स्ट टाइम तक के लिए टेक केयर और गुड बाय